टोचन हो रहा है वो पेड़े काटते टाइम जीरी की, तभी हो अब इन्हें निकाल रहे हैं टोचन करके, मतलब कोशिश कर रहे हैं निकालने, देखो निकलेगा कि नहीं निकलेगा। निकल गया वो तो झटके के साथ निकल गया, बस वैसे ही बैठ रहा था। नहीं फंसेगा, अब नहीं फंसेगा वो।